आज मैं आपको खांसी बलगम का घरेलू नुस्खा बताने जा रही हूँ कि किस तरह से हम अगर इन 4 चीज़ों का मिश्रण करते हैं और हम अपनी घरेलू दवाई बनाते हैं तो खांसी बहुत जल्दी दूर हो जाती है। आप देखिएगा, सबसे पहले ये शहद है। अब शहद जो है, इसके अंदर सबसे पहले ये हमारी पाचन क्रिया को ठीक करता है और खांसी से छुटकारा भी देता है, सिर दर्द को दूर करता है, अगर थकान आ जाए उसको भी दूर करता है। तो कितने गुण तो हमें खाली शहद के अंदर मिल जाते हैं। फिर ये मैंने ग्राइंड करके काली मिर्च रखी हुई है। काली मिर्च कफ कम करती है, भूख को बढ़ाती है, भोजन को पचाती है और हमारे लीवर को स्वस्थ रखती है। तो इसके अंदर अपने गुण हैं। फिर हमने ये अदरक को जो है वो ग्राइंड किया। पहले मैंने ग्राइंड करने के बाद मैंने उसको छाना है, छानकर उसका जो है जूस निकाला है। अदरक का तो हमें बहुत ही फ़ायदा है। सबसे पहले तो मेन चीज़ है इसकी, अदरक जो है ये हमारी ये पाचन क्रिया को भी बढ़ाता है, माइग्रेन को दूर करता है और दूसरा हमारी किडनी को नुकसान पहुंचाने से भी बचाता है और फिर हमारी त्वचा को में जो है वो निखार लाता है। खांसी, बुखार, सिर दर्द को भी दूर करता है। बहुत सारे गुण हैं इसमें भी। ये मैंने जो है बादाम जो है सेम रेशो में लिए हैं। सारी चीज़ें आप देखेंगे सेम रेशो में लिए हैं हमने। बादाम ओवर ईटिंग को रोकता है, क्योंकि हम थोड़ा सा भी बादाम खाते हैं तो हमारा पेट बहुत जल्दी भर जाता है। हड्डियों को, मसल्स को मजबूत करता है। विटामिन डी है इसके अंदर और कैल्शियम और मैग्नीशियम जो है ये बहुत मात्रा में भरा पड़ा है। जब इतने सारी चीज़ों में इतने सारे हमें गुण मिल जाते हैं तो नेचुरली हमारी खांसी इससे दूर जाती है। तो हम इन सब चीज़ों को एक इसमें डिब्बी के अंदर डालेंगे और इनको मिक्स करेंगे। मिक्स करने के बाद हम जो है इसका 1 चम्मच सुबह, 1 दोपहर को और 1 शाम को लेना है। ये देखिए, हमने काली मिर्च डाली है। अब इसके बाद मैं इसके अंदर बादाम डाल दूँगी सारा, और सेम रेशो में होना चाहिए। ऐसा नहीं कि बादाम ज़्यादा डाल दिए, काली मिर्च उसके अंदर कम है, ऐसा नहीं होना है। हमको सेम रेशो में जो है डालने हैं, तभी ये हमको फ़ायदा देगी। कभी भी जब मेरे बच्चे छोटे थे वो मैं उनको यही बना के देती थी और कभी बाज़ार से मुझे नहीं लगता मैंने सिरप ख़रीदा है, यही देते थे और 3-4 दिन में उनकी जो थी खांसी दूर हो जाती थी। अब ये है शहद। शहद थोड़ा मैंने कम रखा है क्योंकि मेरा जो ये शहद है इसके अंदर ऑलरेडी जो है वो अदरक मिक्स है, तो मैंने थोड़ा सा शहद इसलिए कम रखा है, नहीं तो फिर अदरक ज़्यादा हो जाएगा। और ज़्यादा चीज़ों का मिश्रण नहीं करना चाहिए। कभी कभी कुछ चीज़ें ऐसी है कि गले को लगती हैं, तो और हम फिर बनाएं भी और खाएं ना, उसका कोई फ़ायदा नहीं। आप इसका देखिएगा कि बहुत फ़ायदा, बहुत सारे लोगों ने मेरे इस मेथड को यूज़ किया है और बताया है। ये मैंने इसके अंदर अदरक का जो है जूस डाल दिया। इस तरह से आप लोग भी बना के ट्राई करके आप मुझे मेरे कमेंट बॉक्स में बताइएगा कि आप लोगों को ये कैसा लगा। इस तरह से मिक्स करके अब हमने इसको पूरे को मिक्स कर देना है इसके अंदर, और सुबह, दोपहर, शाम को हल्के से गुनगुने पानी के साथ हमें ये खाना है। और आप देखिए, मुझे मतलब मेरे को और मेरे बच्चों को या जिसको भी मैंने बताया सबको फ़ायदा हुआ है। तो मैं सोचती हूँ आप भी इसको एक बार ट्राई करिएगा। आज कोरोना के टाइम में तो लोगों को बहुत ज़्यादा जो है वो खांसी हो रही है, तो आप ट्राई करके देखिएगा। हो सकता है आपको भी खांसी से निजात जल्दी मिल जाए। और अगर आपको अच्छा लगे तो आप मेरे चैनल को सब्सक्राइब, लाइक और शेयर ज़रूर करिएगा। थैंक यू वेरी मच।